वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारे पास है फोर्थ मस्टैंग के मॉडल जो है वो 2006 मॉडल है। कस्टमर कंप्लेन है कि गाड़ी जो है ना स्टार्ट नहीं होता है। मैं चेक करवाता हूँ तो के साथ नो क्रैंक करता है। ये चीज़ आ रहा है तो इसको डायग्नोस करते हैं, देखते हैं कि किस चीज़ का फॉल्ट है। तो ये मसला आ रहा है कि हम कम्युनिकेशन एरर आ रहा है और डायग्नोस भी नहीं हो रहा है। तो इसका जो फ्यूज़ है, एक इसका फ्यूज़ बॉक्स का लोकेशन है ये, और एक बाहर है। फ्यूज़ बिल्कुल ओके है। तो मैं जाता हूँ लोगों के साथ चेक भी करवाता हूँ। ये एक इसका लोकेशन है। तो फ्यूज़ रिले दोनों ओके है, फिर भी जो है ना इशू आ रहा है। तो भी इसका हम डायग्राम चेक करेंगे क्या इंजेक्टर कोयल करंट हसास कैमशाफ्ट वगैरह को करंट जाता है या नहीं। चलो तो पहले स्टेप पे हम इसमें चेक करेंगे इग्निशन का। टॉप रियर ऑफ द इंजन इग्निशन कॉइल। तो इसमें हम चेक करेंगे ये 4 नंबर वायर, ये रेड कलर, ये इग्निशन स्विच है। कॉइल इसका ये 4 नंबर इसका रेड कलर है, ये इग्निशन स्विच। चॉकलेट में लगाओ। ये 4 नंबर में, तो इसमें कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आ रहा है। मतलब ये कि कोयल को नहीं आ रहा है। तो अभी देखते हैं इंजेक्टर ओके। तो इग्निशन कोयल को नहीं आ रहा है। तो अभी देखते हैं कि इग्निशन कोयल को इस फिजबक से आ रहा है या अंदर साइड से। चलो देखते हैं। अच्छा जी, तो ये इसका कोयल का जो 4 नंबर वायर है, ये रेड कलर, ये आ रहा है नीचे साइड से, और इधर इसका जो नंबर है वो 8 है। ठीक है, अभी बैक जाते हैं कि 8 किधर जा रहा है। तो ये आगे 8 रेड कलर इधर आ रहा है, फिर इधर जॉइंट है, फिर जो है ना ये ऊपर साइड पे की है। तो ये आगे इधर फ्यूज़ नंबर 14 और 42, ये 2 फ्यूज़ लगा हुआ है। और ये फ्यूज़ को किधर से करंट आ रहा है? PCM पावर रिले 2। ये PCM पावर रिले इससे ऑन हो कि ये फ्यूज़ को आता है, फ्यूज़ से फिर जाता है कोयल को।
तो अभी इसका हम पहला जो फ्यूज़ है वो 40 और 42 नंबर चेक करेंगे। असलन कि हमने ये चेक भी किया था 40-45। तो ये इसका फ्यूज़ बॉक्स है, कवर है फ्यूज़ बॉक्स का। इसमें 40 और 42 हम देखेंगे कि कौन सा फ्यूज़ आ रहा है, इस पर नंबर मेंशन है। अच्छा जी, इसका जो 40 और 42 नंबर है, ये आगे 40 और ये आगे 42। इधर किधर है, ये 15 नंबर है इसका फ्यूज़, ठीक है। मोबाइल ऑफ होगा, ये कोई इधर भी इसमें करंट नहीं आ रहा है। अभी मैं चेक करता हूँ ना, ये दोनों साइड में इसमें करंट नहीं आ रहा है। तो इसको किधर से करंट आ रहा है अभी वो ट्रेस करेंगे। वो आ रहा है PCM रिले से। फ्यूज़ में तो करंट नहीं आ रहा है, तो अभी ये आ गई है जी PCM रिले 2। तो अभी इसको हम चेक करेंगे कि ये किधर लगा हुआ है, PCM पावर रिले 2। अच्छा जी, तो ये इसका जो है PCM 2 रिले, और इसमें आएगा दो, एक प्लस और एक इग्निशन। ओके, ये दोनों प्लस हो गया, इग्निशन, ये ग्राउंड। ये ग्राउंड आ गया और ये आउटपुट। तो ये जो पॉइंट है ये इधर फ्यूज़ का आया हुआ है, ठीक है। ये फ्यूज़ है दोनों, और इस फ्यूज़ से फिर आगे जाएगा इग्निशन कोयल। तो अभी इसको खोलते हैं, स्पेस बॉक्स को देखते हैं अंदर क्या है। अच्छा जी, जो इसका फॉल्ट है, मेरा फॉल्ट इसका जो रिले है, ये दोनों रिले चेंज किए, साथ फ्यूज़ भी चेंज किए। तो गाड़ी में तब जो है ना इग्निशन स्विच आ गई है। आगे गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। स्लिंगर हो जाता ये मैनुअल क्लच को पकड़ना पड़ेगा। ड्राइवर टाइट का सही ठेठ के सही शावा। चाबी रावड़ा कर स्टार्ट क्लियर हो गया। कुछ इंफॉर्मेशन इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलता है। फिलहाल